Okay, students, good morning to all of you. Let's start new chapter. Chapter name is debugging program. This is the last chapter of your Python course, Python unit. Means that is the unit number 2. After that, only one unit is left. That is the last unit based on the internet concept. Chapter debugging programs. Debugging means bug means errors. Bug means error, or debug means remove the error from the program. Okay, that is called debugging. Means debugging is a process is used. Yeah, it is used to remove the error which are coming in your program. That's why it is called debugging programs. Chapter name is debugging. Means remove bugs. Bugs means errors. So in this chapter we will discuss about what is debugging, difference between errors and exceptions, and this one, how to debug a program. These three important topics we will discuss here. First is, what is debugging? Debugging means remove errors. In simple words, you have to say that to remove bugs from a program is known as debugging. Look this. Debugging in simple English means to remove bugs from a program. Now, what is bugs? Bugs means the error. Bugs means the error. जो क्या करता है आपके प्रोग्राम को प्रॉपरली नहीं चलने देता है. Means it create some disturbance. ठीक है, जो errors होती हैं वो कोई ना कोई disturbance create करती हैं. Look this, an error causing disruption in a program's running or is producing right output. Means सही output भी नहीं आने देगी आपको और प्रोग्राम को सही से चलने भी नहीं देगी. That is called program bugs. Debugging involves rectifying the code so that the reason behind the bug gets resolved and thus bug is also removed. Clear? Now the proper definition of this debugging is, debugging refers to the process of the locating place of errors, cause of errors, and correcting the code accordingly. So this is the proper definition of debugging. Now, next is errors and exception. Errors and exception almost are same. देखो, errors and exception almost are same, but they are not same at all. ठीक है, ये सारे same नहीं होते हैं, लेकिन लगते हमें same है. Clear? Both disturb a program. दोनों क्या करते हैं, program को disturb करते हैं, means disturbance create करते हैं. ठीक है, and stop the execution of our program abnormally. Abnormally means एक तो होता है नॉर्मली प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाए, स्टॉप हो जाए पूरा एग्जीक्यूट होने के बाद, और सेकंड होता है स्टॉप तो हो गया लेकिन उस वक्त हमारा आउटपुट नहीं आया, मींस एबनॉर्मली टर्मिनेट होना. तो एरर्स एंड एक्सेप्शंस बोथ डिस्टर्ब अ प्रोग्राम एंड स्टॉप इट्स एग्जीक्यूशन. हाउएवर, एरर्स एंड एक्सेप्शन आर नॉट द सेम. ठीक है, इट लुक लाइक अ सेम बट बोथ आर नॉट सेम. दोनों सेम नहीं होते, लगते दोनों सेम है. क्लियर? सो फर्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट द एरर्स एंड आफ्टरवर्ड्स वी विल सी व्हाट इज एक्सेप्शन. नाउ एरर्स इन प्रोग्राम, यू ऑल आर फेमिलियर विद दीज टाइप्स ऑफ एरर्स. ये जो एरर्स हम पढ़ेंगे, दीज आर द कॉमन एरर्स. ठीक है, एंड यू ऑल आर फेमिलियर विद दिस बिकॉज नाउ दिस टाइम यू रेड ऑल द टॉपिक्स ऑफ Python.
Now, first is errors. Errors, sometimes called bugs. Bugs is anything in the code that prevents a program from compiling and running correctly. ठीक है, clear? So there are three types of errors. Mainly three types of errors. One is compile time errors. Second is runtime error. And third one is logical error. ठीक है, so here we have only three types of errors. One is compile time, second one is runtime, and third one is logical error. Now first is compile time error. Errors that occur during compile time means when you are writing your code and just save it in Python, right? Suppose that you have to press F5, then first it asks to save your code. ठीक है, आप सेव करते हो कोड को एंड इट विल जनरेट एन एरर. सो दैट टाइप ऑफ एरर इज नोन एज कंपाइल टाइम एरर. क्लियर, व्हेन अ प्रोग्राम कंपाइल्स इट्स सोर्स कोड इज चेक्ड फॉर वेदर इट फॉलोज द प्रोग्रामिंग लैंग्वेज रूल्स और नॉट. इफ यू आर वायलेटिंग एनी रूल्स ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देन दिस टाइप ऑफ एरर विल जनरेट. Like you have not given, suppose that you have not given proper indentation in your code. Like हमें if के बाद indent चाहिए था, ठीक है, और आपने नहीं दिया, तो it will generate compile time error. Suppose that you have not written colon at the end of if statement or at the end of for loop or while loop, है? Then again it will generate compile time error. Clear? So compile time error is that if you are violating the rules of programming language, मतलब program के जो language के rules हैं, यदि आप उसको language के rules को follow नहीं कर रहे हो, then this type of errors will occur. So here two types of errors fall into this category. Category means compile time error. इस category में दो type की error आती हैं. One is syntax error and second one is semantics error. Now what is the difference between syntax error and semantic error? Now look this, suppose that I am writing x, then angle bracket minus, or you can say hyphen, y into z. Or if you are writing like this, if x equals to x into y, so in both the lines there is error. Why it is error? Because this operator we known as assignment operator, or in the if statement we need kya, aapko kya chahiye if statement mein, aapko kya chahiye batao, kisi ko pata hai if statement mein aapko kya chahiye yahan par, assignment ya kuch aur? What you need here, assignment or something else? Look this here. Assignment means the value of x into y, means the result of x into y will store in variable x. ठीक है, जो x into y का जो result आएगा वो किसमें assign होगा, x में assign होगा. But this is a if statement, और if is a part of conditional. ठीक है, ये condition check कर रहा है, ये क्या कर रहा है, condition check कर रहा है. ठीक है, so for condition, for checking the condition, we need here relation ya relational operator, or you can say comparison operator. Means here we want to check the value of x is equal to x into y. Kya x ki value in dono ke multiply ke equal hai ya nahi hai? So for equal we need double equal sign. Theek hai, so correct syntax is we need डबल इक्वल ऑपरेटर इंस्टीड ऑफ सिंगल इक्वल. ठीक है, एंड एट द एंड ऑफ दिस इफ वी नीड कोलन. लुक दिस कोलन, क्लियर, सो दिस इज द एरर. ठीक है, यहां पर ये एरर है. सिमिलरली एक्स एंगल ब्रैकेट माइनस वाई इंटू जेड, सो देयर
this line x angle bracket equal minus here this इसकी जो है इसका हमें कोई भी मतलब इसकी जरूरत ही नहीं है समझ लो, ये जो लगा है इसका कोई पर्पज ही नहीं है ठीक है। हमें क्या लगाना है इक्वल साइन, इक्वल साइन इज फॉर असाइनमेंट द रिजल्ट ऑफ वाई इंटू जेड विल स्टोर इन वेरिएबल एक्स। हमें क्या चाहिए इसकी वैल्यू इसमें स्टोर करवानी है तो करवाने के लिए क्या चाहिए इक्वल साइन। सो करेक्ट सिंटैक्स इज दिस वन, ये इक्वल साइन लुक दिस क्लियर। तो सिंटैक्स एरर्स अकर व्हेन रूल्स ऑफ अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आर मिसयूज्ड, दैट इज व्हेन अ ग्रामेटिकल रूल ऑफ पाइथन इज वायलेटेड क्लियर। तो जब आप ये रूल्स फॉलो नहीं करोगे, ये रूल्स जो बनाए गए हैं जहां पर इक्वल लग रहा है डबल इक्वल लग रहा है और आप वहां नहीं लगा रहे हो, दैट टाइम इट विल जनरेट एन एरर क्लियर। सो दिस टाइप ऑफ एरर कम्स अंडर कैटेगरी syntax error, ये category का नाम है syntax error, और syntax error is a part of compile time error, is it clear? Reply immediately, it is clear? Yes or no? Yes sir. Then next one is semantic error, semantics error, semantics errors occur when statements are not meaningful. Means according to syntax wise it is correct, कभी कभी ऐसा होता है syntax wise आपने जो लिखा है that is correct but it is not meaningful, like understand with this example, like Sita plays guitar, this line is syntactically and semantically correct, मतलब guitar कौन बजा रहा है, कौन बजाता है गिटार, सीता, सीता प्लेज गिटार, बिल्कुल सही लिखा है, तो मींस दिस इज सिंटैक्टिकली एंड सीमेंटिकली करेक्ट। इफ वी राइट समथिंग एल्स इंस्टेड ऑफ सीता प्लेज गिटार, इंस्टेड ऑफ दैट वी राइट लाइक गिटार प्लेज सीता, अब हमने ये लिख दिया ठीक है, तो स्पेलिंग में कहीं मिस्टेक है नहीं, सिंटेक्स ग्रामेटिकल रूल में कहीं मिस्टेक है नहीं, क्योंकि तो गिटार इज अ सिंगल पर्सन, अब सिंगल जो है उसके साथ आप क्या लगा रहे हो एस या एस, तो ग्रामेटिकल इट इज करेक्ट बट इट इज नॉट मीनिंगफुल, इट इज नॉट मीनिंगफुल। नो दिस इज अकॉर्डिंग टू ग्रामेटिकल रूल इट इज करेक्ट, देखो लिखा है ना एज द ग्रामर इज करेक्ट, इसमें लिखा है ग्रामर तो करेक्ट है लेकिन This sentence is not meaningful. इसका means क्या निकल के आ रहा है? Guitar plays Sita. Guitar Sita को बजा रहा है, ना कि Sita guitar बजा रही है. तो इसका means ये हमारा क्या है? Sentence wrong बन जाएगा. ठीक है? Clear? Look why. In terms of programming, x into y equals to z. It means, अभी तक आपने जो पढ़ा था वो ये पढ़ा था कि द वैल्यू ऑफ विच आर रिटन इन राइट हैंड साइड, जो इधर होती है राइट हैंड साइड में होती है, इट विल असाइन टू द लेफ्ट हैंड साइड वेरिएबल, आपने ये पढ़ा था आज तक कि जो राइट हैंड साइड पे वैल्यू होती है वो लेफ्ट हैंड साइड में असाइन होगी, बट दिस लाइन सेज दैट द वैल्यू विच आर रिटन इन लेफ्ट हैंड साइड यू हैव टू असाइन इन राइट हैंड साइड, दिस इज नॉट पॉसिबल। देखो according to rule wise it is correct, here we want to multiply x into y, theek hai it is correct, single equal to means assignment so we need to assign, theek hai in z according to rule wise ye sab theek hai, matlab yahan par equal to lagna chahiye lag raha hai, multiply lagne chahiye wo bhi sahi hai, but problem kya hai, problem ye hai ki hame z ki value yahan par assign karni hai iske according, ठीक है जो पॉसिबल नहीं है, ठीक है तो एक्सप्रेशन वी नीड टू प्लेस इन द राइट हैंड साइड, जो एक्सप्रेशन आपने लिखा है वी नीड टू प्लेस इन द राइट हैंड साइड, इट कैन नॉट कम ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है ये कभी भी लेफ्ट साइड में नहीं आएगा, तो देखो विल रिजल्ट इन अ सिमेंटिकली एरर एज एन एक्सप्रेशन कैन नॉट कम ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ एन असाइनमेंट स्टेटमेंट, ठीक है तो ये कभी भी लेफ्ट हैंड साइड में नहीं आएगा, इज इट क्लियर?
क्लियर, डिफरेंस समझ में आया? यस सर। डिफरेंस बिटवीन सिमेंटिक एंड सिंटैक्स एरर, सिंटैक्स एरर में आपके ग्रामेटिकल रूल्स मींस जो प्रोग्रामिंग रूल्स होंगे वो गलत होंगे, मींस आपने यहाँ पर सेमी कोलन नहीं लगाया, आपने यहाँ पर इक्वल साइन नहीं लगाया, या आपने इंडेंट प्रॉपर नहीं दिया, दैट इज कॉल्ड, दैट कम्स अंडर सिंटैक्स एरर। ठीक है, सिंटैक्स एरर। अब ऐसी कोई एरर जिसमें आपने लिखा सब कुछ सही है बट वो पाइथन में काम नहीं करता, ठीक है, वो टाइप की चीजें जो है पाइथन में काम नहीं करती, जस्ट लाइक ये यहाँ पर एक्सप्रेशन कभी भी लेफ्ट साइड में नहीं आएगा, ठीक है, जो आपने लिख दिया, तो दैट टाइप ऑफ एरर कम्स अंडर सिमेंटिक्स एरर। नेक्स्ट इज रन टाइम एरर्स। रन टाइम एरर्स एरर्स दैट अकर्स ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन ऑफ अ प्रोग्राम आर कॉल्ड रन टाइम एरर्स, मींस दैट टाइप ऑफ एरर्स अकर ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम, मींस प्रोग्राम रन हो गया उस टाइम पर आपके सामने एरर आ गई। कभी कभी ऐसा होता है जो आउटपुट आता है वो बहुत क्या जाता है, इनफाइनाइट लूप चल जाता है, रुकता ही नहीं है कभी, आपको चाहिए था आउटपुट कुछ और आ गया कुछ और, ठीक है, सम और कभी कभी क्या होता है डिवाइड बाई जीरो, लाइक डिवाइड बाई जीरो एरर, दैट मीन्स सपोज आपने लिख दिया 5 डिवाइड बाई जीरो तो प्रोग्राम क्या होगा, एबनॉर्मली टर्मिनेट हो जाएगा। तो आपने तो प्रोग्राम में लॉजिक सब सही लिखा था, लॉजिक भी सही था आपका, सब कुछ था, बट जब आपने वैल्यू दी तो उसने एरर जनरेट कर दिया, ठीक है। दिस टाइप ऑफ एरर आर हार्डर टू डिटेक्ट, मतलब आपने रूल्स सब सही लिखे थे, ये तो पता कब चलेगा आपको, जब आप कोड को रन कराओगे, जब चलाओगे कोड को तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पर एरर आ गई, ठीक है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड दीज आर हार्डर टू डिटेक्ट, ठीक है, ये टफ होती है निकाल एरर निकालने में, क्योंकि जो सिंटेक्स एरर होती है उसे तो बता देगा कि इस लाइन में एरर है, लाइन नंबर बता देगा आपको, यहाँ जाओ यहाँ से एरर सॉल्व कर दो, बट इफ यू आर राइटिंग प्रोग्राम और देयर इज सम एरर्स और व्हिच अकर एट द रन टाइम, सो दिस टाइप ऑफ एरर आर या दिस टाइप ऑफ एरर आर कॉल्ड रन टाइम एरर और दे आर हार्डर टू डिटेक्ट। देन नेक्स्ट इज लॉजिकल एरर्स। लॉजिकल एरर्स आर समथिंग डिफरेंट फ्रॉम कंपाइल टाइम एरर, जैसे कंपाइल टाइम एरर होती है उससे बिल्कुल हटकर है लॉजिकल एरर, ठीक है, एक तो है रन टाइम एरर, कंपाइल टाइम एरर, ये तो अलग हो गई, लेकिन इसके अलावा एक और एरर आ रही है, दैट इज लॉजिकल एरर, सो दैट इज कंप्लीटली डिफरेंट। सपोज दैट यू वॉन्ट द रिजल्ट लाइक a plus b, or if you have written the value of a is 10 and the value of b is 20, then it gives answer 30, ठीक है, but आपका mind कह रहा है कि answer आना चाहिए something else means कुछ और, लेकिन result क्या आना है, result आएगा क्या, result क्या आ रहा है, आएगा result a plus b equals to 30, because the value of A is 10 and the value of B is 20, ठीक है, तो 10 plus 20, that the result is 30. अब क्या हुआ, आप जब प्रोग्राम लिख रहे थे तो आपने सब कुछ सही लिखा, बट द लॉजिक इज आपने लिख दिया सम इक्वल्स टू ए माइनस बी, जल्दीबाजी में आपने क्या कर दिया, ए सम इक्वल्स टू ए माइनस बी, ये आपसे मिस्टेक हुई है, ये कंप्यूटर ने मिस्टेक नहीं करी, अब कंप्यूटर तो सही करेगा, बिल्कुल कंप्यूटर ने कोड चलाया, प्रोग्राम चला, कंपाइल हुआ, देन आउटपुट जनरेट हुआ, ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा, 10 माइनस 20 दैट इज माइनस का 10, बट आपको आंसर चाहिए 30, लेकिन आ रहा है माइनस का 10, सो देयर इज सम लॉजिकल मिस्टेक, देयर इज सम लॉजिकल मिस्टेक, सो दिस टाइप ऑफ एरर कम अंडर लॉजिकल एरर्स। तो ऐसी कुछ एरर्स होंगी जो कहां आएगी, लॉजिकल एरर्स मींस those errors which are not encountered in during the compile time and run time, जो ना run time में आ रही है error ना compile time में आ रही है, वो error इसमें आएंगी, ठीक है, sometime even if you don't encounter any errors during compile time and run time, your program does not provide the correct result,
This is because of programmer's mistaken analysis of the problem he or she is trying to solve. Means जो प्रोग्रामर है जिसने प्रोग्राम लिखा है उसने कुछ मिस्टेक कर दी है क्योंकि प्रॉब्लम उसको समझ में नहीं आई. उसने सोचा यहाँ पर क्या करना था माइनस, उसने सोचा माइनस करना, बट आंसर क्या आना था प्लस में. तो जब वो लॉजिक सही लिख देगा प्रोग्राम का तो रिजल्ट क्या आएगा सही आ जाएगा. सो दीज टाइप ऑफ एरर कम्स अंडर लॉजिकल एरर. सो दीज आर द एरर्स. फर्स्ट एरर वी हैव डिस्कस्ड दैट इज सिंटैक्स एंड सिमेंटिक एरर कम्स अंडर कंपाइल टाइम. Second is runtime error or third is logical error. So these are the errors. Now next topic is your exception. Next is your exception. Errors and exceptions are similar but different terms. Lagbhag both are almost same. Dono kya hai? Almost same hai. Next is exception. Errors and exceptions are similar but different terms. While error represent any bug in the code, and bug in the code